अस्सलाम वालेकुम। मल्टीमीडिया ट्रेंड चैनल को वेलकम। सब आप कैसे हैं? ठीक हैं। आज की वीडियो है व्हील बेयरिंग्स के बारे में। जो आपकी बाइक है आपकी 125 कोई भी, तो आपको जब लगें कि आपके फ्रंट एंड बैक व्हील में से आपको कुछ नॉइज़ आ रही है, कोई प्ले आ रही है, तो इसको आप इग्नोर ना करें। ठीक है। चैनल को जी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, आपके लिए अच्छी वीडियोस लेके आते हैं। तो मल्टीमीडिया ट्रेंड चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें और हमारे साथ कनेक्ट रहें अच्छी लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। ठीक है। तो जी टॉपिक है हमारा व्हील बेरिंग्स का। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम चेक करवा रहे हैं, खुलवा रहे हैं हम बाइक को, क्योंकि लगा था कि शोर हो रहा है, बेरिंग्स का प्ले आ रही है। तो आप प्लीज़ इस किस्म की चीज़ों को कभी भी इग्नोर ना करें। ठीक है। अच्छे टेक्नीशियंस हमको चेक करवाएं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि बेरिंग की हालत बिल्कुल ख़राब हुई है और बाइक चलते हुए ना प्रॉब्लम हो रही थी बीच में। तो इस किस्म की जब आपको ऐसी लगे, क्योंकि ये रनिंग पार्ट्स हैं जिस पे आपकी बाइक का सारा बैलेंस होता है, इसको कभी भी आप इग्नोर ना करें। जैसे ही आपको लगे कि कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आप फ़ौरन चेकआउट करवा लें। तो हमने ये खुलवाया था, तो ये फ्रंट व्हील के जो बेरिंग्स हैं इनकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी और फिर हमने ये न्यू बेरिंग्स फ्रंट एंड बैक व्हील के परचेज़ किए। अच्छी क्वालिटी का बेरिंग आप यूज़ करें। देखें, अगर आप एक दफ़ा डलवाएंगे हल्का बेरिंग, फिर बाद में आपको खुलवाना पड़ेगा। जैसे कि आपको पता है कि बारिश होती है, क्या होता है, आपकी गाड़ी, आपकी बाइक पानी में से गुजरती है, तो थोड़ा सा ख़र्चा करके आप 100-200 ऊपर लगा के अच्छे वाले बेरिंग्स जो है ना वो इंस्टॉल करवा लें, जिससे आपका फ़ायदा है। ठीक है। और एक्सपर्ट एंड ट्रेन जो टेक्नीशियंस हैं उनसे काम करवाएं। जल्दबाजी में जहाँ पे प्रॉपर आपका काम ना हो रहा हो, वहाँ पे मैं समझता हूँ कि अगर आप काम ऐसा करवाएंगे जल्दबाजी में, इसका फ़ायदा कोई नहीं। ठीक है। क्योंकि इसमें पूरी बैलेंस, अलाइनमेंट, स्किल्स बहुत मैटर करती हैं। क्योंकि अगर आपको थोड़ी सी गलती रह जाए फिर दोबारा मसला होता है। ब्रेक शू वो भी मैंने चेक करवाए हैं, जो ख़राब थे उनको रिप्लेस उतरा दिया, क्योंकि वो थोड़ी सी ब्रेक सही नहीं लगा रहे थे। तो बाकायदा हर चीज़ की जो है ना वो आपको ज़रूरी है जांच पड़ताल करना, चेक करना। और फ्रंट व्हील है उसके भी बैरिंग का इशू था, जो हमने वो बैरिंग उसके डलवाए और आप देख सकते हैं कि ये जो काम हो रहा है। तो मैंने इस चीज़ का ख्याल रखा था कि जो पार्ट्स हैं वो अच्छी क्वालिटी का यूज़ हो। ठीक है। तो हमेशा थोड़ी सी ग्रीजिंग भी साथ में आप करवा लें। जो बीच में गरारी होती है, जो मीटर को जो करती है, रन करती है, जो आपकी मीटर केबल की जो गरारी होती है, उसको भी थोड़ा सा अपना ग्रीस लगवा लें। और फ्रंट व्हील बेरिंग है ना वो भी अच्छी क्वालिटी के आप यूज़ करें और ये कोशिश रखें कि आपके जो शॉक्स हैं ना वो ठीक हों। अगर आपके शॉक्स हार्ड हैं तो फिर आप डेफिनेटली ज़रा जंप बाइक आपकी जब वो एब्जॉर्बर नहीं काम करेगा, किसी खड्डे से, किसी टोए से आपकी गाड़ी गुजरेगी, बाइक गुजरेगी, तो वो पूरा शॉक एब्जॉर्ब ना होने की वजह से आपका फिर बेरिंग पे भी मसला आ जाता है। ठीक है। जेंटली जो है ना काम वो करवाएं और मेक श्योर ईच एंड एवरीथिंग शुड बी इंस्टॉल प्रॉपरली। तो आप चेक करते रहा करें। कोशिश कर रखेंगे कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी हो वहाँ पे बाइक ना लेके जाएं, बहुत मजबूरी है लेके जाएं, क्योंकि जो वाटर डैमेज है ना वो बहुत मुतासिर करता है इन पार्ट्स को। ये जो आपकी बेरिंग्स हैं, आपकी जो चेन स्प्रॉकेट सेट है जिसको गरारी सेट बोलते हैं, वो भी जो है ना वो अक्सर पानी से ख़राब हो जाता है। फिटिंग करते वक्त जो टेक्नीशियन भाई हैं उनसे कहें कि बड़े ध्यान से करें। ठीक है। और अक्सर बाद दफ़ा लूज़ फिटिंग रह जाती है, जिसकी वजह से वो बहुत मसले का बायस बनती है। लूज़ फिटिंग कभी ना कराएं, नट बोल्ट हमेशा प्रॉपरली टाइट करवाएं। ठीक है। इंशाल्लाह आपसे